this world only for humans? जब डर लगता है तो मुंह से टर हिंदी निकलती है, लेकिन ज्ञान मिलते समय इंग्लिश। मातृभाषा त्याग कर अंग्रेजी में ज्ञान छाड़ने वाले इस दुनिया के सबसे बड़े मूर्ख होते हैं। बोले तो पपलू। अंडरस्टैंड? यस, टेल मी व्हाट इज योर प्रॉब्लम, हाउ कैन आई हेल्प यू? क्या बात हुई यार, ये क्या बात हुई? तूने कुछ किया नहीं। देखा आपने लापरवाही का नतीजा।